Good morning, student. Again, I come with you, Beehive textbook class 9. So, hi, I am Manindako from Eduproclass. So, today we are going to do a poem, The Snake Trying, written by W.E. Rose. So, now you will look the title, The Snake Trying. ये एक पोइम है जो टाइटल क्या है इसका, द स्नेक ट्राइंग. ट्राइंग मीन्स कि वो क्या कर रहा है, वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है. क्या ट्राई कर रहा है? अपने आप को सेव करने की कोशिश कर रहा है. So let begin this poem. The snake trying to escape the pursuing stick with sudden curvings of thin, long body. How beautiful and graceful are his shapes. So you will get the word meaning of difficult words, and after discussing the poem, I will also discuss the literary devices with you. So, in this first stanza, the poet uses the title The Snake Trying. क्या कर रहा था? स्नेक ट्राइंग क्या कर रहा था? टू escape. Escape मीन्स वहाँ से बच रहा था, भाग रहा था. क्यों भाग रहा था? वो अपने आप को बचाने के लिए. वाई? द परस्यूइंग स्टिक. एक इंसान जो उसे छड़ी के साथ मार रहा था. विथ सडन क्रेविंग्स ऑफ थिन लॉन्ग बॉडी. क्रेविंग्स मीन्स ट्विस्टिंग. क्रेव कैसे होता है? जैसे आपने बच्चे कभी स्नेक देखा होगा, वो कैसे रेंगता है. कव में वो चलता है, कभी सीधा जाके फिर घूमता, फिर सीधा घूमता, और वहाँ ऐसे चलता है जिसे हम कर्व कहते हैं, और वो ट्विस्ट करता करता वहाँ से चला जाता है. हाउ ब्यूटीफुल एंड ग्रेसफुल आर हिज शेप्स. जब वो अपनी जान बचाने के लिए वो अपनी ट्विस्ट करके वहाँ से भागता है, पोइट हमें बताता है उसकी वो ट्विस्ट करने की जो शेप है वो हमें बहुत ही सुंदर लगती है. तो यहाँ पे बच्चे परसुइंग का मतलब है चेजिंग, फॉलोइंग. तो यहाँ पे ऑथर का कहने का मतलब है कि ये जो स्नेक है वो हमारे ह्यूमन के माइंड में उसकी क्या इमेज बनी हुई है. जो स्नेक है वो एक हार्मफुल है, और वो सभी को इंसान को वो नुकसान पहुंचाता है. लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि वो सभी जो स्नेक एक ही उनका जो मोटिव है कि इंसान को हमने नुकसान पहुंचाना है. कुछ स्नेक जो होते हैं वो नहीं नुकसान पहुंचाते, और वो इस पोइम में हमें पोइट ये बता रहा है कि वो जो स्नेक है वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है. किससे? वो इंसान से जो उसे देखकर स्टिक से हिट कर रहा है, और वो वहाँ से रेंगता हुआ वो आगे की तरफ चला जाता है. Now come to the second stanza. He glides through the water away from the stroke. Oh, let him go over the water into the reeds to hide without hurt. Small and green, he is harmless even to the children. तो यहाँ पे उन्होंने ग्लाइड्स का मतलब क्या बताया है? मूव्स, स्ट्रोक, हिटिंग ऑफ द स्टिक, रीड्स, वाटर और मार्श प्लांट्स विथ थिक स्टेम्स. तो जो आपने देखा कि वो स्नेक जो है वो क्या ट्राई कर रहा है? अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है. वो स्टिक से पीटना नहीं चाहता, और वो वहाँ से भाग जाता है. और वो भागता भागता कहाँ पे आता है? वहाँ पे पानी के अंदर चला जाता है. और वहाँ पे पानी के अंदर आपको कुछ झाड़ियाँ दिखाई देती हैं जिसे हम रीड्स कहते हैं या मार्शी प्लांट्स कहते हैं. और वो उनके पीछे जाकर वो छुप जाता है. क्यों छुपता है? क्योंकि लोगों की ये एक धारणा है मन में, ये जो स्नेक है वो हार्मफुल है और वो हमें यहाँ पे नुकसान पहुँचाने के लिए आए हैं. लेकिन ये छोटा स्नेक है और ये ग्रीन कलर का स्नेक है, ये हार्मलेस होते हैं. ऑथर का कहने का मतलब है ये साइज़ में छोटा है और ग्रीन कलर का है, ये नुकसान नहीं पहुंचाते, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, इवन वो बच्चों को भी नुकसान नहीं पहुंचाते. लेकिन ये स्नेक जो है अपनी जान बचाने के लिए वो पानी के अंदर किसके पीछे जाके छिप जाता है? वो मार्शी प्लांट्स जो बड़े बड़े बुशेस बने हैं उनके पीछे जाकर वो छिप जाता है. Along the sand he lay until observed and chased away, and now he vanishes in the ripples among the green slim reeds.
तो यहाँ पे बच्चे वैनिशेस का मतलब क्या है, डिसअपियर। अब वो देखा तो जो इंसान वो उसको हिट कर रहा था वहाँ से, उससे बचने के लिए वो पानी के अंदर आ जाता है। वो मिट्टी से निकल कर कहाँ पे जाता है, पानी के अंदर आकर वो रिपल्स मीन्स जो पानी की लहरें हैं उनके साथ वो वहाँ पे गायब हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था। तो बच्चे इसी के साथ ये जो है शॉर्ट पोइम ये आपकी ख़त्म होती है। और now I will also discuss the difficult meanings. Now I will discuss the literary devices which the poet used in this poem. तो बच्चे इस पोइम में जो लिटरली डिवाइसेस आपको बता दूं कि यहाँ पे कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, नो राइमिंग स्कीम, फ्री वर्स है। फ्री वर्स मीन्स कि एक कहानी की तरह पोइट ने ये जो है पोइम लिखी है और यहाँ पे कोई उन्होंने राइमिंग स्कीम नहीं यूज़ की। सो इन दिस फर्स्ट सेंटेंसा द ऑथर हैज़ यूज द ट्रांसफर्ड एपिथेट, जो एक डिवाइस है जिसका नाम ट्रांसफर्ड एपिथेट है। वो क्या है, इज़ ए फिगर ऑफ स्पीच इन विच एन एडजेक्टिव क्वालिफाइज ए नाउन अदर देन द पर्सन और ए थिंग। तो बच्चे इसमें क्या है कि यहाँ पे जो एडजेक्टिव यूज़ किया गया है किसको क्वालिफाई करता है, एक नाउन को, लेकिन जो सेकंड नाउन आता है वो सेकंड पर्सन को वो प्रेफर करता है। तो इस फर्स्ट सेंटेंस में आपने देखा परसुइंग स्टिक, यहाँ पे परसुइंग स्टिक जो है वो ट्रांसफर्ड एपिथेट है। कैसे स्टिक है, कौन हिट कर रहा है, एक स्टिक हिट कर रहा है, किसको कर रहा है, वो स्नेक को कर रहा है। परस्यूइंग मीन्स एक ह्यूमन इंसान जो है, यहाँ पे एडजेक्टिव है, परस्यूइंग इज़ द एडजेक्टिव एंड स्टिक इज़ द नाउन। लेकिन यहाँ पे एडजेक्टिव जो है वो क्वालिफाई किसको कर रहा है, नाउन को कर रहा है, लेकिन नाउन जो किसको अदर नाउन को क्वालिफाई कर रहा है वो है दैट वाज द ह्यूमन। परस्यूइंग स्टिक मीन्स कि जो स्टिक है वो कौन मार रहा है, एक इंसान किसको मार रहा है, वो स्नेक को मार रहा है। नाउ इन सेकेंड सेंटेंस here author used the alliteration device. You know what is the alliteration? Is a device when the two or more words share the same beginning consonant sound. और आप देखो इसमें लास्ट लाइन में he is harmless even to the children. तो यहाँ पे जो बच्चे हैं इसकी डिवाइस, यहाँ पे alliteration जो डिवाइस है, he is harmless even to the two children. He H is the prominent consonant sound which the poet used in this stanza. So यहाँ पे H, he and harmless H, तो ये यहाँ पे जो है alliteration device यूज़ की गई है. So with this I am going to finish this poem. If you like this poem, please again I request you to subscribe and like my Eduproclass channel. Thanks.